आज मैं आपके लिए ब्रेड और सूजी से बना एक बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता लेकर आया हूँ जिसको बनने में काफ़ी कम समय लगता है और ये खाने में क्रिस्पी होने के साथ साथ बहुत ही टेस्टी बनता है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो यहाँ पर इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए 1 कप सूजी यानी कि सेमोलिना, जिसको हम रवा कहते हैं। तो यहाँ पर सूजी को हम एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। फिर हमें यहाँ पर इसमें डालना है स्वाद अनुसार नमक। तो मैंने यहाँ पर 1 बड़ी चम्मच नमक का इस्तेमाल किया हुआ है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हो। फिर हम इसमें ऐड करेंगे 1/4 कप कर्ड यानी कि दही। और अब हमें यहाँ पर इन सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स करना है। अब हम यहाँ पर इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसका हमें एक थिक बैटर रेडी करना है। तो मैंने यहाँ पर इस बैटर को बनाने के लिए अप्रॉक्सीमेटली 1 कप पानी का इस्तेमाल किया हुआ है। आपको यहाँ पर ये जो बैटर है ना, इसको बहुत पतला नहीं रखना है, लेकिन गलती से अगर आपसे ज़्यादा पानी ऐड हो जाता है और ये जो बैटर है ये बहुत ही ढीला हो जाता है तो आप यहाँ पर इसमें थोड़ी सी और सूजी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हो। ये जो नाश्ता है ना, इसको बनाना बहुत ही सिंपल है। आप आगे वीडियो को देखोगे ना तो आप खुद समझ जाओगे। चलिए, यहाँ पर जो बैटर है ये बनकर रेडी हो चुका है और इसकी जो कंसिस्टेंसी है ये बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए। तो अब हमें यहाँ पर इस बैटर को ढक कर इसे हम लगभग 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे ताकि ये जो सूजी है ये पानी पीकर अच्छे से फूल जाए। यहाँ पर लगभग 10 मिनट हो चुकी है और जैसे कि आप देख सकते हो कि सूजी ने सारा पानी सोख कर लिया है और अब हमारा ये जो बैटर है ये इतना थिक रहना चाहिए। अब हम यहाँ पर इसमें ऐड करेंगे 1 बड़ी चम्मच अदरक और हरे मिर्च की पेस्ट। फिर हम इसमें कुछ कटी हुई सब्जियाँ डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर पहले लिया है एक अनियन यानी कि प्याज। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च और मैंने यहाँ पर एक छोटी सा इसका टमाटर लिया हुआ था, वो भी मैं यहाँ पर इसमें डाल रहा हूँ। इस रेसिपी में आप चाहो तो गाजर का या फिर मकई के दानों का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो पहले मैं यहाँ पर इसमें डाल रहा हूँ 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आपको यहाँ पर इस नाश्ते को कितना तीखा रखना है उस अनुसार आप यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर की मात्रा कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 या 2 चुटकी टर्मरिक यानी कि हल्दी। यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा हल्दी का इस्तेमाल नहीं करना है। हल्दी हम यहाँ पर इसीलिए डाल रहे हैं ताकि ये जो नाश्ता है इसमें एक अच्छा कलर आ पाए। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे 1 छोटी चम्मच गरम मसाला। आप चाहो तो यहाँ पर गरम मसाला के बजाय पाव भाजी मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब बस हमें यहाँ पर इन सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स करना है। और सबसे आखिर में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कोरिएंडर यानी कि धनिया और फिर हम इसको एक बार वापस मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर ये जो स्टफिंग है ये बनकर रेडी हो चुका है। तब आपको यहाँ पर चाहिए कुछ ब्रेड की स्लाइसेस और ये जो ब्रेड की स्लाइसेस है इस पर हम थोड़ा सा सॉस अप्लाई करेंगे। तो मैं यहाँ पर टोमेटो सॉस का इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप चाहो तो शेजवान सॉस भी यहाँ पर डाल सकते हो। और अगर आपको ये देखना है कि शेजवान सॉस घर पर कैसे बनाया जाता है तो मैंने उसका वीडियो बनाया हुआ है और उसके वीडियो के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। चलिए, यहाँ पर मैंने इसके ऊपर सॉस तो हर तरफ अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। तो अब जो स्टफिंग हमने बनाया हुआ था वो स्टफिंग हमें यहाँ पर इसके ऊपर लगाना है। स्टफिंग को भी आपको हर तरफ अच्छे से इवनली स्प्रेड करना है। अब बारी आती है इस ब्रेड को सेकने की। तो यहाँ पर एक पैन में या फिर एक तवे के ऊपर हम थोड़ा सा बटर अप्लाई करेंगे। आप चाहो तो यहाँ पर बटर की बजाय ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मैं रेकमेंड करूँगा कि आप बटर का ही इस्तेमाल करें क्योंकि बटर का बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है यहाँ पर। अब इसके ऊपर हमें ब्रेड को रखना है और इस ब्रेड को हमें स्लो फ्लेम पर तब तक सेकना है जब तक कि एकदम ही क्रिस्पी नहीं हो जाता। यहाँ पर आपको गैस को हाई पर नहीं रखना है। अगर आप गैस की फ्लेम को हाई पर रखोगे जो ब्रेड है वो फटाफट से ब्राउन हो जाएगा लेकिन उतना क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो इसीलिए इसको स्लो फ्लेम पर ही सेके। आप चाहो तो यहाँ पर उसको ऐसे ढक कर भी सेक सकते हो। थोड़ी देर बाद हम इसको पलट लेंगे और जैसा कि आप देख सकते हो कि ये जो ब्रेड है ये नीचे से अच्छे से सिक चुका है और इसकी आवाज़ सुनकर ही हमें पता चल रहा है कि ये कितना क्रिस्पी बना है। अब इसी तरह इसकी जो नीचे वाली साइड है इसको भी हम थोड़ी देर के लिए सेकेंगे। यहाँ पर जो नाश्ता है ये अच्छी तरीके से सिक चुका है, तब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। तो लीजिए, यहाँ पर एक गर्मा गर्म और बहुत ही क्रिस्पी सूजी की टोस्ट बनकर रेडी हो चुकी है और इसको आप सॉस या फिर चटनी के साथ सर्व कर सकते हो। तो कैसी लगी आपको ये आज की रेसिपी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक मुझे कमेंट्स में लिखकर बताइए।